मेरी छोटी बड़ी बहनों, मेरे छोटे बड़े भाइयों, देखो आपका भाई कहाँ खड़ा है, अकेला बॉर्डर पे, है ना। आप टेंशन मत लो, आपका अकेला भाई ही काफी है ना। शेर तो अकेला आता है, झुंड में तो सुअर आते हैं, है कि नहीं। अरे मेरी बहनों, कल मैं जब नहीं रहूंगा तो तुम मेरी वीडियो को लाइक भी करोगी, कमेंट भी करोगी, फॉलो भी करोगी, जब मैं नहीं रहूंगा देखने के लिए, है ना। आज कर लो, कम से कम मेरी आत्मा खुश होंगी। मेरी बहन मेरे भाई मेरी वीडियो को लाइक कमेंट करते हैं, मुझे फॉलो करते हैं, बड़ी खुशी होगी। ऐसे मत करो मेरी बहनों, अपने भाई से प्यार कम मत